भाई लोग क्या बोलते भाई लोग। गुड मॉर्निंग गाइस, जैसे कि आज मैं इम्तियाज़ आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे लोकल इमी चैनल पर। तो आज हम जा रहे हैं, एक्चुअली घर में बैठे थे, 3 दिन से लगातार बारिश हो रही थी तो कहीं और शूट करना था बट कर नहीं पाए हम तो व्लॉगिंग की वजह से। तो अभी हम जा रहे हैं जहाँ पे पानी ना भरा हो, जो डैम है, हम बारहवीं डैम जा रहे हैं। मेरे कुछ साथ में इजाज़ है जो आज ड्राइविंग सीट पे बैठा है, नॉर्मली मैं बैठा हूँ। पीछे हमारे साथ है नवीन, फिर है दिलीप, तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हो कि हम पहुंच चुके हैं बारहवीं डैम। कुछ स्टूपिड दोस्त है मेरे, देख लो अपने फोटोशूट में लगे हुए। तो अभी हम पहुंच चुके हैं बारहवीं डैम। अभी मैंने आपको ये जो है ब्रिज का सीन दिखा रहा हूँ, इसके बाद मैं आपको एंगल दिखाऊंगा जहाँ से जो गेट है वो दिखेगा आपको। सो देखते रहिए। अभी हम जा रहे हैं डैम की तरफ। ये रहा डैम का लोकेशन। यहाँ पे ऊपर जाने का एक ही रीज़न था, क्योंकि यहाँ से आपको हम क्लोजअप में दिखा सकते हैं कि गेट कैसे है।